लखनऊ विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष प्रथमेश कुमार के निर्देश पर पूरे शहर में अवैध प्लाटिंग के खिलाफ लगातार चलाए जा रहे अभियान की कड़ी में ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। इस दौरान गोसाईगंज में 145 और काकोरी के 5 बीघा क्षेत्रफल में की जा रही 4 अवैध प्लॉटिंग पर बुलडोजर चला, जिसमें डेवलपर की ओर से स्थल की विकसित सड़क, नाली, बाउंड्री वॉल, बिजली के खंभे, साइट ऑफिस को ध्वस्त कर दिया है। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। LDA के निर्देश पर एक कार्रवाई हुई है। 150 बीघे अवैध प्लॉटिंग को तोड़ा गया है। गोसाईगंज और काकोरी में चला बुलडोजर।